हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। सो लेट्स स्टार्टेड गाइस। आज हम पढ़ेंगे क्लास 6 इंग्लिश बुक पैक्ट विद द सन का चैप्टर 1 अ टेल ऑफ टू बर्ड्स। सो लेट्स स्टार्टेड। देयर वंस लिव्ड अ बर्ड एंड हर टू न्यूबॉर्न बेबीज इन अ फॉरेस्ट। एक समय की बात है, एक बर्ड और उसके नए जन्मे बच्चे उसके साथ एक फॉरेस्ट में रहते थे। दे हैड अ नेस्ट इन अ टॉल शेरी ट्री एंड देयर द मदर बर्ड टुक केयर ऑफ हर लिटिल वंस डे एंड नाइट। वो एक बड़े से लंबे से पेड़ पर रहते थे अपना घोंसला बना के, और जो मदर बर्ड थी वो अपने बच्चों की दिन और रात पूरी केयर करती थी। वन डे देयर वाज अ स्टॉर्म, देयर वाज थंडर, लाइटनिंग एंड रेन। एक समय की बात है, एक दिन बहुत ज़्यादा तूफ़ान आया, बहुत ज़्यादा हवा बहने लगी, बिजली कड़कने लगी, बारिश हुई एंड द विंड ब्लू डाउन मैनी ट्रीज। और उस हवा की वजह से बहुत सारे ट्रीज जो थे वो गिर गए थे। द टॉल ट्री इन विच द बर्ड्स लिव्ड ऑल्सो केम डाउन। और जिसमें वो बच्चे रहते थे वो भी ट्री गिर गया। अ बिग हैवी ब्रांच हिट द नेस्ट एंड किल्ड द बर्ड फॉर। और जो बिग एक बड़ा सा ब्रांच था वो बर्ड के जो मदर बर्ड थी उसके ऊपर गिर गया और उसी समय उस मदर बर्ड की मृत्यु हो गई। लेकिन फॉर्चुनेटली फॉर द बेबी बर्ड्स, लेकिन वो जो बेबी बर्ड्स थे वो बच गए। द स्ट्रॉन्ग विंड ब्लू देम अवे फ्रॉम द अदर साइड ऑफ द फॉरेस्ट। लेकिन जो हवा की वजह से बच्चे जो थे वो बिछड़ गए, मतलब कि एक दूसरा कोने चला गया और दूसरा दूसरे कोने। One of them came down near a cave where a gang of robbers lived. एक जो था बच्चा, एक जो बेबी बर्ड था वो एक केव हो, मतलब होता है गुफा, वो एक गुफा के पास गिरा जहाँ पे चोर रहते थे। और जो दूसरा था द अदर लैंडेड आउटसाइड अ ऋषिज आश्रम अ लिटिल डिस्टेंस अवे। और थोड़ी ही दूरी पर जो दूसरा था वो एक ऋषि के आश्रम में गिरा। डेज पास्ड एंड द बेबी बर्ड्स बिकेम बिग बर्ड्स। दिन बीतता गया और जो छोटे बेबी बर्ड थे वो अब बड़े हो गए थे। वन डे द किंग ऑफ द कंट्री केम टू द फॉरेस्ट टू हंट। वो एक दिन जो किंग नहीं रहते हैं, जो शिकार पे निकले रहते हैं, वैसे ही उस कंट्री के जो किंग थे एक दिन वो शिकार पे निकले। ही सॉ अ डियर एंड रोड आफ्टर इट। उन्होंने एक हिरन देखा और उसके पीछे भागने लगे। इट रैन डीप इनटू द फॉरेस्ट फॉलोड बाय द किंग। और जब उसने देखा कि किंग उसका पीछा कर रहे हैं तो इसलिए वो खुद को बचाने के चक्कर में बहुत ही अंदर जाता गया और किंग भी उसके पीछे पीछे जाते रहे। और वो सून द किंग लॉस्ट हिज वे एंड डिडेंट नो वेयर ही वॉज। और जल्द ही जो किंग थे वो भूल गए थे कि उन्हें कहाँ जाना है, वो बहुत अंदर फॉरेस्ट के आ गए थे। ही रोड ऑन फॉर अ लॉन्ग टाइम टिल ही केम टू द अदर साइड ऑफ द फॉरेस्ट। वो बहुत देर तक चलते रहे ताकि उन्हें रास्ता मिल जाए और फिर वो दूसरे कोने, फॉरेस्ट के दूसरे कोने पे आ गए। वेरी टायर्ड बाई नाउ ही गॉट ऑफ हिज हॉर्स एंड सेट डाउन अंडर अ ट्री दैट स्टूड नियर अ केव। और फिर वो थके और उन्होंने देखा कि एक पेड़ है सामने, तो वो वहाँ पे सोचा उन्होंने कि थोड़ा आराम कर लिया जाए, तो इसीलिए उन्होंने अपने हॉर्स को बांधा और फिर वो उस पेड़ के नीचे बैठ गए आराम करने के लिए। और वो जो पेड़ था वो एक गुफा के सामने था जहाँ पे वो रॉबर्स रहते थे। सडनली ही हर्ड अ वॉइस क्राई आउट। उन्होंने जल्द ही उन्होंने एक आवाज़ सुनी, क्विक हरी अप, देयर समवन अंडर द ट्री। उसमें से आवाज़ आई, जल्दी करो, जल्दी जल्दी। ऐसा लगा कि
उस ट्री के अंदर कोई था। कम एंड टेक हिज ज्वेल्स एंड हिज हॉर्स, हरी, और एल्स he'll slip away, और एल्स he'll slip away। और फिर वो जो वॉइस थी वो बोल रही थी कि जल्दी आओ और इसकी ज्वेलरी और इसके घोड़े ले लो वरना ये भाग जाएगा। द किंग वॉज अमेज्ड। ही लुक्ड अप एंड सॉ अ बिग ब्राउन बर्ड ऑन द ट्री अंडर विच ही वॉज सिटिंग। और फिर उन्होंने ऊपर देखा तो वहाँ पे एक बड़ी सी ब्राउन बर्ड थी, भूरे रंग की बर्ड, जिस पेड़ के नीचे वो बैठा था। ही ऑल्सो हर्ड फेंट नॉइज इन शोइंग फ्रॉम द केव। और उन्होंने कुछ और आवाज़ें सुनी जो उस गुफा से आ रही थी। ही क्विकली गॉट ऑन टू हिज हॉर्स एंड रोड अवे एज ही फास्ट एज ही कुड। और उन्हें सब धीरे धीरे समझ में आने लगा था कि वो लोग चोरी करने वाले हैं, इसीलिए वो खुद को बचाने के लिए उस घोड़े पे बैठा और जितना तेज वो भाग सकता था वो भागा। Soon he came to a clearing which looked like an ashram. वो फिर जल्द ही एक आश्रम के पास आ पहुँचे। It was the Rishi's ashram. The king tied his horse to a tree and sat down in its shade. सो वो ऋषि का आश्रम था। तो फिर किंग ने अपने हॉर्स को एक पेड़ के पास बांध दिया और उसी पेड़ के नीचे वो बैठ गया थोड़ा आराम करने के लिए। सडनली ही हर्ड अ जेंटल वॉइस अनाउंस। उन्होंने फिर एक आवाज़ सुनी, वेलकम टू द आश्रम सर, प्लीज़ गो इनसाइड एंड रेस्ट। सो वो वॉइस बोल रही थी कि आपका स्वागत है सर, आप अंदर जाके रेस्ट कर लीजिए। द ऋषि विल बैक सून, देयर सम कोल्ड वाटर इन द पॉट। जो ऋषि हैं वो जल्दी आ जाएंगे और अंदर एक पॉट रखा है ठंडे पानी से भरा हुआ। प्लीज़ मेक योर सेल्फ कम्फर्टेबल। द किंग लुक्ड अप एंड सॉ अ बिग ब्राउन बर्ड इन द ट्री। और फिर जो किंग था वो ऊपर देखा और उसने वैसे ही बर्ड देखी जो उसने केव में देखी थी, गुफा के पास देखी थी, वो बिग ब्राउन बर्ड। ही वॉज अमेज्ड, दिस वन लुक्स लाइक द अदर बर्ड आउटसाइड द केव, ही सेड टू हिमसेल्फ लाउडली। फिर वो अचंभित रह गया कि ये तो वही बर्ड है जो उस केव के सामने थी। फिर वो जो बर्ड रहता है वो बोलता है, यू आर राइट सर, आप सही हैं सर, आंसर्ड द बर्ड। ही इज़ माई ब्रदर बट ही हैज़ मेड फ्रेंड्स विथ रॉबर्स, ही नाउ टॉक्स एज they do, he doesn't talk to me anymore. Just then the rishi entered the ashram. फिर उसने बताया, उस बर्ड ने, कि वो मेरा भाई है सर, वो रॉबर्स के साथ, उसने चोरों के साथ दोस्ती कर ली है और जैसे चोर बात करते हैं उसने भी वैसे ही बोली सीख ली है और वो मेरे से ज़्यादा बात भी नहीं करता। और जस्ट उसी टाइम ऋषि आते हैं। वेलकम सर, ही सेड टू द किंग, प्लीज़ कम इनसाइड एंड मेक योर सेल्फ एट होम। और फिर जो ऋषि रहते हैं वो बोलते हैं कि आपका स्वागत है सर, आप अंदर आइए और इसे भी अपना ही घर समझिए। यू लुक टायर्ड, रेस्ट फॉर अ वाइल देन यू कैन शेयर माई फूड। आप थके हुए लग रहे हैं, आप पहले आराम कर लीजिए, उसके बाद मैं आपसे अपना फूड शेयर करूँगा। The king told the rishi the story of two birds and how each had behaved so differently though they looked so like. उन्होंने ऋषि को जो राजा थे उन्होंने ऋषि को दोनों बर्ड्स के बारे में पूरी बात बताई कि वो दोनों भले ही एक जैसे दिखते हैं लेकिन उनका बिहेवियर कितना अलग है। द फॉरेस्ट इज़ फुल ऑफ सरप्राइजेज। जो किंग बोलते वो कहते हैं कि ये फॉरेस्ट तो सरप्राइजेज से भरा है। ही सेड द होली मैन स्माइल्ड एंड सेड आफ्टर ऑल वन इज़ नोन बाय द कंपनी वन कीप्स। सो फिर वो बोलते हैं कि जिसका मतलब जिसकी जैसी संगत रहती है
वैसा ही वो बनता है। द बर्ड हैज़ ऑलवेज हर्ड द टॉक ऑफ रॉबर्स, ही इमिटेट्स देम एंड टॉक्स अबाउट रॉबिंग पीपल। जो पहला बर्ड था जो रॉबर्स के पास गिरा था, वो रॉबर्स की संगत में था, इसलिए जैसे रॉबर बोलते थे कि पीपल को चोरी करना चाहिए, ये सामान चोरी करना चाहिए, तो जो बर्ड था वो भी वही सीखता था। दिस वन हैज़ रिपीटेड वॉट ही वॉज ऑलवेज हर्ड। तो जो वो सुनेगा वही जो वो सुनता था वही वो बोलता था। ही वेलकम्स पीपल टू द आश्रम, नाउ कम इनसाइड एंड रेस्ट। और जो दूसरा बर्ड था जो मेरे पास, यानी ऋषि बोल रहे हैं कि जो दूसरा बर्ड था जो मेरे पास गिरा था, तो मैंने इसे सिखाया वेलकम करने को, इसलिए सारे पीपल का वेलकम करता है। सारे जो भी इंसान आते हैं उनका वेलकम करते हैं, उनसे अच्छे से बात करता है। फिर वो राजा से बोलते हैं ऋषि कि आइए आप थोड़ा रेस्ट कर लीजिए, आई विल टेल यू मोर अबाउट दिस प्लेस एंड दिस बर्ड्स। और फिर ऋषि बोलते हैं कि मैं आपको और बातें बताऊंगा इस जगह के बारे में और इन बर्ड्स के बारे में। सो ये था आज का हमारा चैप्टर। अगर आपको इसके क्वेश्चन आंसर्स का भी वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और आपको ये वीडियो कैसे लगा ये भी मुझे बताइएगा। सो थैंक यू।